मध्य प्रदेश में 9 बच्चों की मौत ने हलचल मचा दी है। परिवारों का आरोप है कि कोल्ड्रिफ और नेक्सट्रॉस डीएस कफ सिरप के इस्तेमाल के बाद बच्चे की तबीयत बिगड़ गई। तमिलनाडु ने तुरंत कार्रवाई कर बैच बंद किया, लेकिन मध्य प्रदेश अभी भी रिपोर्ट का इंतजार कर रहा है। यह मामला गांबिया ट्रेजेडी की याद दिला रहा है। एमपी में खांसी की सिरप से 9 बच्चों की मौत का आरोप। मध्य प्रदेश में 9 बच्चों की मौत के बाद परिवारों ने आरोप लगाया है कि मौतें कोल्ड्रिफ और नेक्सट्रॉस डीएस खांसी की सिरप से हुई हैं। बच्चों में डायएथिलीन ग्लाइकोल पॉइजनिंग जैसे लक्षण मिले हैं, जो है उल्टी, दस्त और पेशाब बंद हो जाना। तमिलनाडु सरकार ने 24 घंटे के भीतर जांच कर बैच पर प्रतिबंध लगाया, लेकिन मध्य प्रदेश सरकार अभी रिपोर्ट का इंतजार कर रही है।